सावन के अंदर घरों में, मंदिर में या शिव जी पर चढ़ाए हुए बेलपत्र मिलना आम बात सी है। अगर ऐसे पत्ते ना भी मिले तो आप किसी भी बेल के पेड़ से उनको पत्तों को तोड़कर उपयोग में ले सकते हैं। अगर शिव जी के ऊपर से उतारे हुए आप पत्ते लेते हैं और उन्हें धोकर काम में लेते हैं तो एक तो प्रसाद रूप में आपको मिलेंगे और साथ साथ आपको आसानी से मिल जाएंगे। उन पत्तों को आप धोकर और 1 चम्मच रस निकाल लेंगे उसके अंदर से, उसके अंदर आधा चम्मच हम शहद मिलाएंगे। जब हम इन दोनों चीज़ों को मिलाकर लेते हैं, चाट कर खाते हैं, तो जो मौसम बदलने पर या वैसे भी सर्दी खांसी जुकाम बुखार की समस्या हो जाती है वह नहीं होगी और साथ साथ ही आपके शरीर को एक अलग ऊर्जा भी मिलेगी।